नमस्कार दोस्तों, आज की वीडियो में मैं आपको फिर से एक बार ये महिंद्रा 575 दिखा रहा हूँ। ये ट्रैक्टर पटेला लगा रहा है, लोहे वाला पटेला है। ये देख सकते हैं आप लोग। इसका इंजन तो बिल्कुल ठीक है, अच्छी आवाज़ करता है, लेकिन बस इसकी भाई गियर बॉक्स की प्रॉब्लम है। दोस्तों मैंने वीडियो भी बनाई है। अगर आप भी सेकेंड हैंड ट्रैक्टर खरीदते हैं तो आप ट्रैक्टर डीलर से ना खरीदें, अपने आसपास किसी किसान से खरीदें। उसका बहुत फ़ायदा है, आपको नंबर भी पास का मिलेगा और कोई भी दिक्कत होगी तो आप उससे मिल भी सकते हैं, क्योंकि आपके आसपास का ट्रैक्टर होगा। और बाहर के ट्रैक्टर का कोई भरोसा नहीं है कि ट्रैक्टर एक्सीडेंट हुआ है या कैसा भी है। बहुत सी बातें होती हैं दोस्तों, अब कागज़ डॉक्यूमेंट वगैरह होते हैं। आजकल बहुत धोखाधड़ी चल रही है, तो मैं आपसे एक ही बात करना चाहता हूँ कि आप अपने आसपास ट्रैक्टर खरीदें, 10-20 किलोमीटर से खरीदें, क्योंकि बाहर के ट्रैक्टर का कोई भरोसा नहीं है। क्या आपका एक्सीडेंट ट्रैक्टर है और आपको रिपेयरिंग करा के दे दिया है, मशीन गिरी है दोस्तों। अब इसकी शो देख सकते हैं आप लोग, शो नए मॉडल वाली लगी हुई है, नई शो लगी हुई है, बिल्कुल नई शो है। बम्पर लगवा दिया है और बाकी सब कुछ वही है। और ये बैग में तो बहुत ज़्यादा आवाज़ करता है, बहुत ज़्यादा पे करता है। इसकी और भी वीडियो मैं डाल चुका हूँ। दोस्तों मेरे इस चैनल को ज़्यादा सब्सक्राइब करें, और किसी भाई के साथ अगर ट्रैक्टर लेते समय फ्रॉड हुआ है ट्रैक्टर लेने के बाद, तो वो मुझे कमेंट करो, उससे ट्रैक्टर की वीडियो ज़रूर बनाऊँगा। क्योंकि हमारे यहाँ 2 ट्रैक्टर पर फ्रॉड हो चुका है। एक ट्रैक्टर ये है और एक और है, वो पावर ट्रैक है 445। वो भी बाहर से ट्रैक्टर आया था संबल मंडी से, उसका ही फ्रॉड हुआ है। वो ही बहुत बुरी आवाज़ करता है, वो ही बहुत बार सही हो चुका है, लेकिन वो भी ठीक नहीं है। उसकी हाइड्रोलिक काम नहीं कर रही है, जैक से उठाना पड़ता है उनके लिए। और भाइयों, किसी भाई को अगर वीडियो बनवानी हो अपने ट्रैक्टर की तो वो कमेंट करें, कमेंट करके बताएं। आप लोग हमारे चैनल को ज़्यादा सब्सक्राइब करें और हमारी वीडियो को लाइक करें। भाइयों, बहुत ज़्यादा समय लगता है वीडियो बनाने में, आप लोग पता नहीं लाइक क्यों नहीं कर रहे हो। जितने भी बंदे देखते हैं, अगर सब भाई अगर शेयर करेंगे वीडियो को अपने अपने फेसबुक, व्हाट्सएप पे, इंस्टाग्राम पे, तो मुझे बहुत ज़्यादा हेल्प मिलेगी। आपको पता है महिंद्रा 575 भारत का सबसे ज़्यादा बिकने वाला ट्रैक्टर है ये, लेकिन पता नहीं इसकी गियर बॉक्स में क्या प्रॉब्लम। महिंद्रा बहुत आवाज़ करता है और मुझे ये बिल्कुल पसंद नहीं है इस ट्रैक्टर की। जब इसका आवाज़ करता है ये ट्रैक्टर गियर बॉक्स, तो वो सही लगती है मेरे को। इंजन में कोई प्रॉब्लम नहीं है, इंजन तो काफ़ी अच्छा खासा इंजन है ट्रैक्टर का। तो आप लोग मेरी बात समझ गए होंगे। वीडियो को लाइक कर दो, शेयर कर दो और चैनल को सब्सक्राइब जरूर कर दो। थैंक यू।